તો લઈએ છઠ્ઠું પ્રકરણ ડોક્ટર વિક્રમ સારાભાઈ જેનું આપણે અભ્યાસ સોલ્યુશન જોવા જઈ રહ્યા છીએ હવે વિદ્યાર્થી મિત્રો એની અંદર આપણે લઈએ પ્રશ્ન નંબર 1 নিম্ন લિખિત પ્રશ્નોની મૌખિક ચર્ચા कीजिए પેલું વિક્રમ સારાભાઈને ખુદ અપને નામ ચિઠ્ઠીયા ક્યું લખી hogi તો એનો જવાબ છે શિક્ષક કે છે વિદ્યાર્થી છે તું કેસે કહી સકતે હો કે વ્યક્તિ મેં બડા બનને કી ઈચ્છા બચપણ સે હી હોતી હે વિદ્યાર્થી ગુરુજી कहते हैं कि बच्चों के लक्षण पालने से ही दिखाई देते हैं। विक्रम सारा भाई को ही लीजिए उनमें प्रसिद्ध होने की इच्छा बचपन से ही जाग उठी थी शिक्षक वह कैसे विद्यार्थी पांच छह वर्ष की उम्र में उन्होंने देखा कि उनके पिता के नाम रोज बहुत सारे पत्र आते हैं उन्होंने सोचा कितना अच्छा हो अगर मेरे नाम भी अनेक पत्र आए शिक्षक परंतु उनके नाम पत्र आते कैसे विद्यार्थी यही तो बात थी बालक विक्रम को भी पता था कि उनके नाम पत्र आने वाले नहीं है तब उन्होंने खुद ही पिताजी के नाम आए कई लिफाफों पर अपना नाम लिखा और वे लिफाफे डाकघर में डाल आए इस तरह उनके नाम पर भी अनेक चिट्ठिया आने लगी शिक्षक सचमुच यह घटना भविष्य में उनके महान व्यक्ति बनने की सूचक थी बीजू विक्रम साराभाई साइकिल पर विभिन्न कलाबाजियां करते थे इस तरह आपको क्या करना पसंद है तो मुझे छोटी-छोटी कविताएं बनाकर उन्हें गाना पसंद है चुनाव के समय अपनी मनपसंद पार्टी के पक्ष में ट्रक पर सवार होकर प्रचार करना मुझे अच्छा लगता है मैं जोशीले नारे लगाता हूं कविता में उस पार्टी की विशेषताएं और उपलब्धियां उजागर करता हूं मेरे इस शौक के पीछे मेरा

એકમ કસોટીની સમજૂતીના વિડીયો સ્વ અધ્યયન પોથીની સમજૂતીના વિડીયો આ બધું જ નવા અભ્યાસક્રમ પ્રમાણે પ્લસ એની પીડીએફ તમને પ્રાપ્ત થશે ક્યાંથી તો આપણી વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ગૂગલ પ્લે સ્ટોર કે જ્યાંથી ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો તો ત્યાં જઈને તમે વિદ્યાર્થી મિત્રો ડાઉનલોડ કરી લો બરાબર આ ઓપન કરશો આ પેજ ખુલશે પેજની અંદર તમારા પોતાના મોબાઈલ નંબર તમારે એડ કરવાના છે નાખશો એટલે સેન્ડ ઓટીપી આવે ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખો पेड कोर्स एग्जाम पेपर तरह थी बार में जुदा जुदा मेनू में जाइ तरह बार तरह थी बार धोरण विडियो है सातमु धोरण सिलेक्शन करी विषय प्रमाणे पाठ वाइज तब विडियो मेरी सकस बीजू इस पाठ को ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए विक्रम सारा भाई के बचपन की घटना अपने शब्दों में लिखिए तो विक्रम सारा भाई की उम्र उस समय पांच छह वर्ष की होगी उनका परिवार घूमने फिरने शिमला गया था विक्रम के पिता अंबालाल एक बड़े उद्योगपति थे इसलिए उनके नाम प्रतिदिन ढेरों पत्र आते थे बालक विक्रम के मन में इच्छा हुई कि उसके नाम भी रोज बहुत सारे पत्र आए उसने बहुत से लिफाफों पर अपना नाम तथा पता लिखा और उन्हें पोस्ट ऑफिस में डाल आया अब विक्रम के नाम भी खूब चिट्ठियां आने लगी इस घटना से उस इस महान वैज्ञानिक के बुलंद इरादों की झलक पहले बचपन में मिल जाती है निम्नलिखित शब्दों को अर्थ शिक्षक छात्र से पूछेंगे और छात्र शब्द को से अर्थ ढूंढकर उत्तर देने के लिए अपना हाथ खड़ा करेंगे गाथा प्रतीक विक्रम तत्पश्चात कैम्ब्रिज भौतिक अंतरिक्ष प्रयोगशाला इंटरनेशनल मृत्यु ऊर्जा युवा उत्कृष्ट स्मारक पुरस्कार और तो गाथा कथा प्रतीक चिन्ह विक्रम वीरता तत्पश्चात उसके बाद कैम्ब्रिज इंग्लैंड का एक विश्वविद्यालय भौतिक सांसारिक अंतरिक्ष आकाश प्रयोगशाला वह स्थान जहाँ विज्ञान संबंधी प्रयोग किए जाते हैं इंटरनेशनल अंतरराष्ट्रीय मृत्यु मरण ऊर्जा शक्ति युवा युवक उत्कृष्ट श्रेष्ठ स्मारक स्मृति चिन्ह पुरस्कार इनाम हवाए काल्पनिक हवा से संबंधित तो शब्दार्थ में निर्देशित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए इरादा लिफाफा ढेरों अनुसंधान उपाधि इरादा हमारा इरादा हमेशा बुलंद होना चाहिए लिफाफा लिफाफे के ऊपर पिताजी का नाम है ढेरो दीपावली पर ढेरों मिठाइया बिकती है लैस हमारी पाठशाला में वैज्ञानिक उपकरणों से लैस एक प्रयोगशाला है अनुसंधान वैज्ञानिक अनुसंधान में लगे रहते हैं उपाधि में भारत रत्न की उपाधि पाना चाहता हूँ आगे विद्यार्थी मित्रों पांचवो दूरदर्शन टीवी देखना लाभदायी है या हानिकारक क्यों कारण सहित तर्क दीजिए तो आज घर घर में दूरदर्शन आ गया है अपनी लोकप्रियता के कारण वह हर परिवार के लिए अनिवार्य बन गया है प्रत्येक वस्तु कुछ लाभ के साथ कुछ हानियां भी होती है होती है परंतु दूरदर्शन तो लाभों का खजाना है यह हमें देश विदेश में होने वाली घटनाओं की जानकारी देता है उन घटनाओं के जीवंत दृश्य भी दिखाते है बाढ़ अकाल भूकंप आदि से होने वाले नुकसान दूरदर्शन पर देखकर हमारी मानवता जाग उठती है दूरदर्शन तरह तरह से हमारा मनोरंजन करता है फिल्में, धारावाहिक नाटक आदि के द्वारा यह हम हमें आनंद देता है देशभक्ति समाज सुधार आदि के कार्यक्रम दिखाकर दूरदर्शन समाज में जागृति पैदा करता है दूरदर्शन पर क्रिकेट फुटबॉल और टेनिस के मैच देखकर हमारी खुशी का पार नहीं रहता टीवी के कौन बनेगा करोड़पति जैसे कार्यक्रमों ने सबका दिल जीत लिया है परंतु टीवी देखने से बच्चों की पढ़ाई में बाधा पड़ती है खेल कूद छोड़कर टीवी से चिपके रहने के कारण उनके स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ता है जो चश्मा पहले बुढ़ापे में आता था वह अधिक टीवी देखने से बचपन में ही आ जाता है टीवी के कारण हमारा आपसी मेलजोल कम हो गया है और हमारे हरे भरे रिश्ते सूखने लगे हैं क्रिकेट मैच जैसे कार्यक्रमों में हमारा कितना समय बर्बाद हो जाता है इसका कोई हिसाब नहीं वास्तव में हमें टीवी का उपयोग सीमित करना चाहिए विद्यार्थी मित्रों आさて सरस मजा नु अभ्यास छे तो एनु सॉल्यूशन अही पूर्ण thai तो तुम्हारा मित्र दोस्तों ने चोखसती जान करजो चैनल मा नवा होय तो चैनल सब्सक्राइब करजो तेंय सुधि राखिए अस्तु जय हिंद जय भारत